Are you an MBA aspirant and looking for every single information related to MBA? So what are you waiting for? Subscribe to the channel now and press the bell icon right next to it. Hey, what's up everybody? This is Arshikan and welcome to another episode of MBA with Arshikan. In this video, I'm going to talk about the Tier 2 colleges when it comes to CMAT 2021 जिसको आप 90 से कम में या 80 से ऊपर में अप्लाई कर सकते हैं और इवन 70 से कम में भी कुछ कॉलेजेस पे अप्लाई कर सकते हैं। तो वही हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, जिसमें सबसे पहला कॉलेज है BIMTech नोएडा। यार आई नो इफ स्टूडेंट्स आर लुकिंग फॉर कॉलेजेस इन दिल्ली एनसीआर टियर 2 वो BIMTech को प्रेफर करना पसंद करते हैं। फीस स्ट्रक्चर थोड़ी सी ज़्यादा है बट 7 लाख का 7.5 लाख के आसपास का एवरेज पैकेज है कॉलेज का। सो BIMTech नोएडा इज फर्स्ट ऑन द लिस्ट व्हेन इट कम्स टू CMAT 2021 टियर 2 कॉलेज। BIMTech के बाद जो कॉलेज आता है दैट इज IMT नागपुर। यस, वो IMT नागपुर जो है वो IMT गाजियाबाद का ही जो है कैंपस है। IMT हैदराबाद भी है बट IMT नागपुर भी जो है वो ग्रो कर रहा है। उसके अलावा एवरेज पैकेज ऑलमोस्ट 8.5 लाख का है इस कॉलेज का। ग्रोइंग कैंपस है, नोन है, ब्रांड वैल्यू है और इसको भी आप CMAT के टियर 2 कॉलेजेस में टारगेट कर सकते हैं। IMT नागपुर के बाद जो दो और कॉलेजेस को हम डिस्कस करने वाले हैं दैट इज एनी गेसेस, हम जाइन बैंगलोर की बात कर रहे हैं विच इज अगेन डिमांडेड कॉलेज नॉट बिकॉज ऑफ प्लेसमेंट बिकॉज ऑफ ब्रांड वैल्यू एंड इसके लिए आपका CMAT के अंदर 70-80 परसेंटाइल पे आप अप्लाई कर सकते हैं। जाइन बैंगलोर के बाद जो कॉलेज आता है दैट इज क्राइस्ट बैंगलोर, जिसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं थ्रू CMAT 2021। एंड यस स्टूडेंट्स, आपको अगर ये जानना है कि आपकी स्पेशलाइजेशन, आपके बजट, आपकी प्रोफाइल, आपके कॉलेज सिलेक्शन में कौन से कॉलेजेस सही रहेंगे, तो नीचे एक प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म दिया है जिसको फिल करना है एंड ऑल माय टीम विल हेल्प यू आउट इन टर्म्स ऑफ शॉर्टलिस्टिंग अ राइट बी स्कूल बिकॉज आई नो इट्स अ बिग इन्वेस्टमेंट व्हेन इट कम्स टू MBA कॉलेजेस। यार गिरी हालत में 10 लाख तो इन्वेस्ट करना है, तो पैसा वसूल होना बहुत इंपॉर्टेंट है और पैसा वसूल होने के साथ साथ एक्सपोजर बहुत इंपॉर्टेंट है। मूविंग टू द लिस्ट वी हैव NIA पुणे, राइट, नेशनल इंश्योरेंस अकेडमी, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं which have an average package of around 8.5 lakh rupees on an average। आप इसके लिए भी CMAT के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो कॉलेज है दैट इज वेलिंकर मुंबई एंड वेलिंकर बैंगलोर, जिन्होंने 80 परसेंटाइल लगाया है बट थोड़ा सा कहीं ना कहीं कन्वर्टिंग डिफिकल्ट रहता है। ये टियर 1 का कॉलेज है व्हेन इट कम्स टू मुंबई। बैंगलोर जो है वो टियर 2 में आता है पर आप इसमें कहीं ना कहीं 80 पे अप्लाई कर सकते हैं, 85 पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका छक्का लग गया तो आपकी जिंदगी सॉर्टेड है। वेलिंकर के बाद जो और कॉलेज आता है उसमें जयपुर या नोएडा है, जयपुर या लखनऊ है, जिसने मेंशन कर रखा है 80 बट इवन आप 60 पे 50 पे अप्लाई कर सकते हो अगर आपका अकादमिक्स कॉम स्किल्स अच्छे हैं। IIT नवी मुंबई मेंशन करता है 80 परसेंटाइल बट इसमें भी आप कम परसेंटाइल पे अप्लाई कर सकते हो। दैट व्हाट आई एम सेइंग, कई सारे कॉलेजेस हैं जिसको आप कम परसेंटाइल पे अप्लाई कर सकते हो। तो उसके लिए अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे नंबर पे कॉल, मैसेज या व्हाट्सएप करके पता कर सकते हो बिकॉज ये 10 दिन जो है आई नो बहुत क्रूशियल है एंड मी एंड माई टीम ऑल सेट to help you out in terms of shortlisting, finalizing a right B school। मैं अभी अपना एक कम्युनिटी सेक्शन देख रही थी जहाँ पे मैंने देखा 78% स्टूडेंट्स ने यह कहा कि उन्होंने अभी तक कॉलेज शॉर्टलिस्ट नहीं किया है एंड दैट वाज सो शॉकिंग एंड दैट इज द रीजन आई थॉट ऑफ मेकिंग ऑल दिस वीडियोस। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट कॉलेज, तो IIT के बाद जो कॉलेज है दैट इज UBS मुंबई यूनिवर्सल बिजनेस स्कूल विच इज इन खारजत, जिसको आप डेफिनेटली मार्केटिंग और कई सारी स्पेशलाइजेशन के लिए देख सकते हैं। 8 लाख का एवरेज पैकेज है, 8,50,000 इज द फीस structure for PGDM and this is also one of the colleges जिसको आप CMAT के 80 या फिर 80 से कम में टारगेट कर सकते हैं। अब हम अगर UBS के अलावा कॉलेजेस की बात करें तो IFIM is one of the colleges which is also rebrand as JAXM, जिसको आप with CMAT के अच्छे परसेंटाइल 80, 75, 70 में ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा राइट फ्रॉम IP हैदराबाद टू ISBNM टू इंदिरा टू बालाजी टू ऑल दी कॉलेजेस across cities to नारायणा बिजनेस स्कूल इन अहमदाबाद, आप ये सारे कॉलेजेस में अप्लाई कर सकते हैं विद सीट। पर आपके लिए कौन सा कॉलेज सही रहेगा ये प्रोफाइल पे डिपेंड करेगा, क्योंकि यार लाइफ में सिर्फ 3 चीज इंपॉर्टेंट है कॉलेज सेलेक्ट करते टाइम, दैट इज प्रोफाइल, प्रोफाइल एंड प्रोफाइल। एंड हो सकता है कि आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आप कॉलेज शॉर्टलिस्ट कर लो और नहीं कर पा रहे हो, कंपैरिजन में अटके हो, 2 कॉलेजेस में अटके हो, तो उसके लिए यार नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है उसको फिल करो। हम एक वेबिनार प्लान कर रहे हैं जहाँ
पे मैं लाइव आपकी प्रोफाइल्स को पिक करूंगी एंड हम 1-on-1 बात करेंगे कि आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आपको कौन से 20 स्कूल्स को टारगेट करना चाहिए। तो शेयर कर दो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और ऐसी वीडियोस के लिए बने रहो मेरे साथ। I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.